ਲਿਸਨ ਬੱਚੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੈਟਰਡੇ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਪੇਪਰ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਏਗਾ ਉਹਦੀ ਓਐਮਆਰ ਸ਼ੀਟ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹੁਣ ਵਾਲੀ ਓਐਮਆਰ ਸ਼ੀਟ ਸੀ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਬੇਟਾ ਵਾਈਟਨਰ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਣਾ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵਾਈਟਨਰ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹੋ ਇੱਕ ਦੋ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਮਾਸਕ ਇੱਕ ਦੋ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੋਲ ਨੰਬਰ ਗਲਤ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਸੋ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਕੈਨ ਸ਼ੀਟ ਨਹੀਂ ਗਈ ਹੋਏਗੀ ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹਨੇ ਸਕੈਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਬਾਰ ਬਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਫਾਲੋ ਕਰੋ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਔਰ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿੰਪਲ ਫੋਰ ਸਰਕਲ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਓਵਰ ਅਟੈਂਪਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਕੁਛ ਬੱਚੇ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਓਵਰ ਅਟੈਂਪਟ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਕੈਂਡ ਗਈ ਹੋਏਗੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲੂ ਕਲਰ ਹੈ ਉਹ ਓਵਰ ਅਟੈਂਪਟ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਓਵਰ ਅਟੈਂਪਟ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਹੁਣ ਸੀ ਚਾਰ ਤੀ ਆਣਗੇ ਹੀ ਆਣਗੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬਣਿਆ ਹੋਏਗਾ ਬਾਕਸ ਠੀਕ ਹੈ ਸੁਪੋਜ਼ ਤੁਹਾਡੀ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਸਰਕਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਪੂਰਾ ਡਾਰਕ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੀ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਾਲਮ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਫੋਰ ਸਪੋਜ਼ ਸੈਕਿੰਡ ਹੈ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਰਕਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਨਾਟ ਅਟੈਂਪਟਡ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਐਗਜ਼ਾਮਿਨਰ ਆਈ ਡੋਨਟ ਨੋ ਕਿੱਦਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰੇਗਾ ਇਹਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰੇਗਾ ਇਹਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰੇਗਾ ਬਟ ਤੁਹਾਡਾ ਆਨਸਰ ਸਹੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰੇਗਾ ਵੈਸੇ ਇੱਧਰ ਵਾਲਾ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਗਲਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਹਨਾ ਤੁਸੀਂ ਬੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੁਸੀਂ ਡੀ ਕਰਨਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਡੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਇੱਥੇ ਬਟ ਤੁਹਾਡਾ ਸਹੀ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਬੀ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਬੀ ਲਿਖੋਗੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਹੀ ਸਹੀ ਵਾਲਾ ਇੱਥੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਵਾਈਟਨਰ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਣਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਕਰੈਕਟ ਮੰਨਿਆ ਜਾਏਗਾ ਫਾਈਨਲ ਇੱਧਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਬੇਟਾ ਕੰਸੀਡਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਵਾਲਾ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਗਲਤ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਗਲਤ ਹੋਵੇ ਹੀ ਨਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਪੂਰੇ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਪੇਪਰ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰ ਲਓ ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਊਟ ਹੋਵੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕੁਐਸਚਨ ਵਿੱਚ ਡਾਊਟ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ ਠੀਕ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਪੇਪਰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪੇਪਰ ਤੁਹਾਡਾ ਆਈ ਥਿੰਕ 11:30 ਤੋਂ ਇੱਕ ਹੈ ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਨਾ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਕਲਾਸ ਇੰਚਾਰਜ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਆਉਣਾ ਹੈ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਪੜ੍ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਡਾਊਟ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਫਿਲਹਾਲ ਛੱਡ ਦਿਓ ਇਹ ਨਾ ਹੋਏ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਵਾਈਟਨਰ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਵਾਈਟਨਰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ ਲਗਾਈਓ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਵੀ ਕਾਫੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਵਾਈਟਨਰ ਲਗਾਇਆ ਹੈ ਸੋ ਵਾਈਟਨਰ ਸਕੈਂਡ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪਤਾ ਮੈਨੂੰ ਓਕੇ ਸੋ ਉਹ ਤਾਂ ਅਗਰ ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ 6 ਹੈ ਨਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਅਣਡਿੱਠਾ ਪੈਰਾ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪਹਿਲੇ 5 ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲਏ ਗਲਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਪਹਿਲੇ 5 ਹੀ ਚੱਕਣੇ ਉਹਨੇ 6ਵਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਕਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਸਕੈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਸੀ ਨਾ ਉਹਨੇ ਪਹਿਲੇ 5 ਹੀ ਕਰਨੀ ਨੇ ਚਾਹੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਗਲਤ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਪ੍ਰੀ ਬੋਰਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਣਾ ਕਿ ਮੈਮ 6 ਕੁਐਸਚਨ ਸਹੀ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਸਹੀ ਕਰ ਦਿਓ ਨੋ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਗਲਤ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨੇ ਪਹਿਲੇ 5 ਤੇ 5 ਹੀ ਪਿੱਕ ਕਰਨੇ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਓਐਮਆਰ ਸ਼ੀਟ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏਗੀ ਓਐਮਆਰ ਸ਼ੀਟ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖ ਲਈਓ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਆਨਸਰ ਇਹਦੇ ਤੇ ਹੀ ਬੇਸਡ ਹੋਣੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਾਲਮ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਭਰ ਲਿਓ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਟੀਚਰ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਪਲੀਜ਼ ਪੁੱਛ ਲਈਓ ਗਲਤ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਕਾਲਮ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇਣਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਔਰ ਪੇਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਦੱਸਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪਾ ਦੇਵਾਂਗੀ ਗਰੁੱਪ ਵਿੱਚ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਈਓ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਸਿਰਫ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨੇ 2 ਦਿਨ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗ੍ਰੈਮਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹੀ ਆਣੀ ਹੈ 25 ਨੰਬਰ ਦੀ ਲਿਟਰੇਚਰ ਆਲਮੋਸਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਆਲਮੋਸਟ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸਮਾਸੀ ਸ਼ਬਦ ਚਲੋ ਸਮਾਸੀ ਸ਼ਬਦ ਤੇ ਬਾਰੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ 25
नहीं नहीं मैम वो हो रहा है पहले 15 ग्रामर 15 लिटरेचर 10 किलो 15 ग्रामर 15 लिटरेचर 10 किलो सुन लो पहला अंडिठा पैरा एक पांच नंबर दा फिर पांच नंबर दा फिर काव टुकड़ी 15 ना हो गए फिर चार बहु अर्थक चार समासी ते दो मुहावरे किन्ने होए 15 दस बेटा दस नंबर दी आनी है थानू पहले पांच नंबर है पहले पांच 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 ए हो गए 15 अंडिठा पैरा काव टुकड़ी 15 फिर बहु अर्थक आने ने चार नंबर दे समासी है ये पांच आए सी तुसी ना विचो चार करने सी बोले पेपर करके हटे हो ते ए भी पंजा विचो चार करने सी गए ते इधर किन्ने हो गए 10 हो गए 25 हो गए ते ते बेटा ये इनु आपा ग्रामर पोर्शन छी लेने हैं ठीक है ना पता लग गया मेनू तुसी इनु रीडिंग स्किल कह रहे हो बट वो आंदा ग्रामर विच ही है लिटरेचर विच इनु आपा नहीं लंदे कंसीडर नहीं करदे इनु आपा हमेशा ग्रामर च करते हैं कंसीडर ठीक है सो बाकी दे नंबर जेडी तुहाडी बुक्स ने दो साहित्य माला ते बनगी ठीक है सो आज आपा समासी शब्द कर लेने हैं ओके वो तो फिर तुम्हें करना ही पड़ेगा ना देख के बे बॉय बेटा यही तो चीज करनी नहीं तुसी अपना पेपर उस तरीके दे नाल ही अटेम्प्ट करना है अपनी स्पीड ओनी वधा के रखो क्योंकि थानू पहला इधर भी फिल करना पड़ेगा थानू इधर भी फिल करना पड़ेगा अगे तो तुसी ओवर अटेम्प्ट जेड़ा हुंदा सी उन तो तुसी फिल ही नहीं सी करदे बट उनू भी फिल करना है तो अपने टाइम लिमिट देख लो ध्यान नाल देखियो और गलती ये ना सोचो कि थोड़े को गलती होएगी ये सोचो कि तुसी गलती करनी ही नहीं है समासी शब्द ठीक है पहला ते एदे विच की पैंदा है चिन्ह जोड़नी चिन्ह ओके एक हुंदा है समासी शब्द एक हुंदा है शब्द समूह ठीक है दूसरा शब्द समूह समासी शब्द फॉर एग्जांपल गोरा चिट्टा ये शब्द समूह की होएगा शब्द समूह गोरा ते चिट्टा ठीक है हुण जे पेपर विच मान लो दिसता आया सीगा ना पुस्तक सूची वाला काफी बच्चा नो ही गलत हो गया ओदे विच थानू शब्द समूह ही पुछया गया सीगा पुस्तकां दी सूची ठीक है शब्द समूह पुछया जावे तो ओदे विच कदी भी जोड़नी चिन्ह हुंदा ही नहीं है समासी शब्द विच हमेशा जोड़नी चिन्ह हुंदा है ठीक है क्लियर है टेबल जेड़ा बनवाया सी ओ क्लियर है थानू पहला की आंदा है शब्द ते शब्द अगो दी दो भागां विच वंडिया जांदा है फिर अगो दी शब्द है शब्द अगो दी दो कैटेगरीज विच है ठीक है मूल शब्द ते रचित शब्द ओके फिर रचित अगो दी समासी ते उत्पन्न उत्पन्न दे अगे अगेतर ते पिछेतर पूछा जा सकता है ठीक है ओ आने या क्लियर है उत्पन्न बेटा कितो दी क्रिएट होया नवा शब्द जिस तरह आप अगेत्र पिछेत्र विच बनाने हैं ठीक है ए है एक चार्ट ओके सो टॉपिक साडा की है
समासी, समासी का अर्थ है जोड़ना, एदे विच की बनिया हुंदा है एक जोड़नी चिन्ह। डेफिनेशन क्लियर है? उस तो बाद विच समासी किन्ने तरह का हुंदा है, समासी शब्द किन्ने तरह के ने, छे तरह के। पहला समान अर्थक, अपा हुण वन बाय वन करते हैं, ठीक है। समान अर्थक, समान अर्थक मतलब जिन्हां दे दोनां दे सेम मीनिंग होण। एक तुसी समान अर्थक दे विच, एक तुसी उधरों दे भिन्न भिन्न अर्थां वाले कन्फ्यूजन क्रिएट करदे हो, नहीं करनी कन्फ्यूजन क्रिएट। समान अर्थक मतलब जिन्हां दा मतलब है सेम सेम, इको जिहा मतलब, भिन्न भिन्न दे विच कदी भी मतलब सेम सेम नहीं होएगा। दोनां दा अर्थ अलग अलग होएगा, पर आपां कई वारी बोल चाल दी भाषा विच असीं उहनां नूं इकट्ठे लै लैंदे आं, जिस आपां कहिंदे ना सिर पैर, ठीक है, होर वेल बूटे, अन्न पानी, घ्यो शक्कर। घ्यो शक्कर आपस विच सेम तां नहीं हैगे, चाह पानी, ठीक है। इहनां दा इक शब्द दा अर्थ अलग है, दूसरे शब्द दा अर्थ अलग है, उह होणगे भिन्न भिन्न, ठीक है। पहला समान अर्थक गोरा चिट्टा हो गया, संगी साथी साफ सुथरा, नौकर चाकर, दुख दर्द लाल सुहा, हां जी अजकल किदा होएगा। समान अर्थक, समान अर्थक बेटा, ठीक है। वैरी दुश्मन, दोस्त मित्र, अमन शांति, दौड़ भज, टुट भज के विच आएगा, पिन पिन वाले। और एग्जांपल दौड़ भज, लड़ाई झगड़ा, साध संत, काम कार, ठीक है। एक पहला थानू इस तो पहला जिहड़ा थोड़ा पीटी होया सी उहदे विच आया सी थानू काम ते किरिया, है ना। हुण काफी बच्चे कह रहे सीगे कि उह वी समासी शब्द है, उह समासी शब्द नहीं है। थानू ध्यान विच रखना पएगा कि किहड़ा शब्द समासी शब्द है ते किहड़ा समासी शब्द नहीं है। हुण तुसी देख लिया कि उहदा जिहड़ा है मतलब उह सेम है। यस, नेक्स्ट विरोध अर्थक, विरोध अर्थक एक दूसरे दे उल्ट अर्थ रखन वाले। सवेरे शाम, सुख दुख, गरम ठंडा, राजा रानी, प्रा पैन, अजकल, अगे पिछे, इधर उधर, आसे आसे पासे, केड़ा होएगा आसे पासे, सार्थक निरार्थक, गुड, पिन पिन नहीं आएगा, ठीक है। आला दुआला वो सार्थक निरार्थक विच ही आंदा है, राजा रानी विरोधी है, राजा रंक भी विरोधी है, हाँ, क्योंकि रंक का मतलब हुंदा है भिखारी, ठीक है। मुंडा कुड़ी, दुख सुख, मतलब जेड़े आपस विच चंद तारे विरोधी है, चंद तारे विरोधी है, चंद तारे विरोधी है, पेन पेन अर्था वाले ने। चंद ऑपोजिट तारे थोड़ी होएगा, ठीक है। ओ हाँ, जमीन आसमान, एक शब्द का दूसरे शब्द नालों उल्टा अर्थ होना, ओदे विच आएगा विरोध अर्थक। आ देख राघव, थर्ड पेन पेन अर्था वाले, उस मासी शब्द की कैटेगरी विच आपां नहीं लैंदे उहनां नूं बेटा। नाम प्लस नाम देखो, इजी है
ना देखो मैं हुण थानू अलग अलग करवांदी आ ना सी जिस तरह ना प्लस नाव है हुण नाव दियां पांच किस्मां ना जिस तरह मुंडा कुड़ी हो गया गर्मी सर्दी सोना चांदी ठीक है वो वस्तुवाचक दे विच आ गया ठीक है तुसी देखना है आम नाम खास नाम इकट्ठ वाचक वस्तुवाचक भाववाचक जिस तरह गर्मी सर्दी हो गया जे मान लो गर्मी सर्दी आ गया सुपोज उपर आ गया नाम प्लस नाम ठीक है कोई होर आ गया तो फिर उसदे गर्मी सर्दी होएगा वो भाववाचक नाम हो गए तुसी मतलब नाम दियां किस्मां नूं भी अपने माइंड विच रख के चलना है ठीक है हुण मान लो कि एक आ गया नाम प्लस क्रिया विशेषण ठीक है फॉर एग्जाम्पल विशेषण हुण तुसी विशेषण अपने माइंड विच लैके चलने ने क्रिया विशेषण ठीक है आठ प्रकार दे जिस तरह तेज तेज अगर क्रिया विशेषण प्लस क्रिया विशेषण आ जाए फिर तेज तेज ए प्रकार वाचक हो गया जिदा नितनेम हो गया ओ थोड़ी समासी थोड़ी बनेगा ओके लिसन बच्चे नाम प्लस क्रिया विशेषण ठीक है नित दिन डेली ते नेम क्रिया विशेषण नेम क्रिया विशेषण थोड़ा काम थोड़ा नित दा काम डेली दा काम नेम के नु कहंदे नियम नु कहंदे आ ठीक है हुण क्रिया विशेषण प्लस क्रिया विशेषण आ जावे फिर तेज तेज हो गया हौली हौली हो गया और क्रिया विशेषण केड़े हुंदे जिस तरह स्थान वाचक हो गए ये बहुत रेयरली आंदे ने ज्यादा नहीं आंदे नाम प्लस नाम भी जरूरी नहीं कि आएगा ओदे विच बस तुहानू देखना है कि ओदे विच केड़ा नाम है जिस तरह हथकड़ी हो गया नील कमल हो गया मुंडा कुड़ी है माता पिता है ये नाम प्लस नाम वाले आगे ठीक है क्रिया विशेषण दे विच तुसी पूरे दे पूरे देखने हन अठ किस्मां विचों दी कि ओ अठ दी अठ किस्मां विचों दी है कि नहीं है आ सकता है मैं नहीं कहांगी कि नहीं आएगा क्रिया विशेषण प्लस विशेषण विशेषण दे विच तुसी ले लो गोरा ले लिया ते क्रिया विशेषण दे विचों दी आपां माता पिता फिर नहीं वो विरोधी दे विच आणगे नहीं वो विरोधी च आणगे एदे विच नहीं आणे ओदे विच नहीं आणे ओ मैं तुहानू दस देवांगी कल ना मैं तुहानू ए वाली असाइनमेंट बना के आवांगी ते मैं तुहानू दस्सीआं ठीक है ओके नेक्स्ट टेंस सी व्हाट हैपन नेक्स्ट है वाकंशा दे आधार ते ठीक है वाकंशा दे आधार ते विच नू शब्द लग सकदा है जिस तरह सूरज नू ग्रहण ठीक है दा दे दी लग सकदा है नाल लग सकदा है विच लग सकदा है अते लग सकदा है और ते अते कोई गल होगी जिस तरह मान लो सेंटेंस आ गया सब तो हरमन प्यारा सब नू चंगा लगन वाला हरमन प्यारा ठीक है या जिस तरह थानू आया सी पुस्तकां दी सूची ओ केड़ा सी वाकंशा वाला नेत्र दा दान नेत्रां दा दान नेत्र दान ठीक है हुण मान लो कि थानू काफी चार ऑप्शंस आ गईआं नेत्र दा दान दुख सुख अग्गे ते पिछे सोना ते चांदी एदे विचों दी वाकंशा वाला नेत्रदान ठीक है इस तरह भी पूछा जा सकता है या थानू पूछा जा सकता है कोई उपरो दी फॉर एग्जाम्पल लोकां दी सभा ठीक है ए केड़ा
किस्म केड़ी है? वाकंशा दी है, पिन है, समान अर्थक है, विरोध अर्थक है। तो ऐसा भी आ सकता है, ठीक है, वो होगी वाकंशा दी आधार पे, राइट। और विषयां दी सूची, विषय सूची थोड़ी बुक विच बहुत सारे समान अर्थक योजक नू नाल भी लग सकता है, नाल भी लग सकता है, ठीक है, अते भी लग सकता है। ओके, थोड़ी बुक से ना बहुत सारे एग्जाम्पल्स ने, एक बार ना उन्होंने गो थ्रू हो जाइयो। बुक उत्ते एक माता पिता लिखा है भिन्न भिन्न अर्था विच, ओनू तुसी लेना है विरोध अर्थक विच, ठीक है, ओनू भिन्न भिन्न अर्था विच नहीं लेना। नौकर चाकर समान अर्थक है, हाँ जी, ठीक है, इनू सही कर लियो। बाकी जेड़े भी एक बार रीड कर लियो, जेड़े ते भी कंफ्यूजन लगे ओनू सर्कल कर लियो, तो पूछ लियो कि एदे विच आना है कि नहीं आना, ठीक है। पिन पिन वाले डन, वाकंशा वाले डन, सार्थक निरार्थक, सार्थक निरार्थक दे विच एक शब्द का मतलब होएगा, दूसरे शब्द का मतलब नहीं होएगा। मोस्टली ये भी आपा आम बोल चाल दी भाषा विच बोलदे हां। हार्दिक नागपाल, कोई पांच एग्जांपल्स सार्थक निरार्थक, सार्थक निरार्थक दिया कोई पांच उदाहरण। ओके, रोटी राटी चाचू पानी तानी कुर्सी करती मेज मूस, काफी सारे एग्जांपल्स आ सकदियां ने, ठीक है, ए इजी है आई थिंक। ओके, पर फिर भी तुसी माइंड विच रखना है कि समासी शब्द केड़ा सही होएगा ते केड़ा गलत होएगा, सिर्फ यही चीज नु दिमाग च रखना, ठीक है। दोहराव वाले इजी है, दोहराव विच की होएगा। अच्छा, एक थानू आया सी अद्दो अद्द, दोहराओ वाले है, ठीक है, अद्दो अद्द दोहराओ वाले, ओके, अद्दा अद्दा, ठीक है। पता मेनू तुसी कह रहे हो कि इत्थे अद्दा, आपां वर्ड्स नू कई बारी सेम ही देखना, आपां वर्ड्स नू एदां बोलना है कि ओ दोहराओ रिपीट हो रहे हन, अद्दो अद्द, ठीक है। बाकी सारे पिंड पिंड, शहर शहर, गली गली, ओ ते तुसी कर सकदे हो। लास्ट सत्तवीं, सत किस्मां ने उर्दू फारसी वाले, ठीक है, उर्दू फारसी। पहली गल एदे विच दो समासी लगदे ने, दो जोड़नी चिन्ह लगदे ने, ठीक है, और एदे विच मोस्टली योजक यूज हुंदे ने, दा दे यूज हो सकदे ने, ठीक है, जिस तरह जंग दा मैदान, मैदाने जंग। एदे विच ए नू आपां इदां लिखना है, मैदाने नन्ने उत्ते आपां ला नहीं पा देनी, ठीक है ना, राइट। ए वाली इजी है, ए थानू आ सकदे जो से पूछा जावे, ता आजादी दी जंग, जंगे आजादी, काबिले तारीफ, विरासत ए खालसा, शान ए पंजाब, ओके, शेर ए पंजाब, और हाले बयान, और दरबारे खास, दंगे आजादी हो गया, शहीद दे आजम, ओके, वेरी गुड, हां जी, शाने सिखी,